Hello students, welcome back. So here is the video of class 10 biology and this is the topic I have taken from chapter 3 and you know very well the chapter is how do organisms reproduce. So in the previous videos we talk about asexual reproduction and in that topic we discussed how the plants reproduce asexually. And here in this video we are going to talk about the sexual reproduction in the plants. So let's begin. So you know that the reproduction is a process by which the living beings produce their offspring to maintain their race and population on this earth and to maintain their existence. So and you know very well that the reproduction is of two types, asexual and sexual reproduction. In asexual reproduction, we studied that there is the involvement of only one parent or you can say only one individual. Asexual reproduction mein sirf ek hi individual enough hota hai to produce the offsprings. But agar hum sexual reproduction ki baat kare to yahan pe aap dekhte hain ki this is the process where two parents participate in producing their offsprings. Yahan pe do parents ki involvement hoti hai. And this happens in the organisms which show the dioecious phenomenon, means the organisms which have sexes separate, means there are two individuals, male and female. Okay, means the male and female are separate and they are the two individuals. So here in the sexual reproduction, the male and female organisms, means both are separate and both are dioecious. So they will take part in this process of sexual reproduction and they will produce the offspring. So how do the sexual reproduction takes place in the plants, that we will see in this video. So the plants have reproductive parts in their body, reproductive part, that reproductive part which is found in the plants, actually in the angiosperms, and that is flower. Okay, you know that there are different kind of plants present on this earth. So the category which is belong to the angiosperm, they are the flower bearing plants, and these flower bearing plants have the flowers for the sexual reproduction. So these flowers are the reproductive part or organ of the plants. So you can say that the plants reproduces sexually with the help of flowers. Okay, flowers are the reproductive part of the plants. You know that the plants have two kind of parts, vegetative and reproductive. The vegetative parts are the leaves, the stems and roots which take part in the reproduction asexually. Okay, but the flowers are the part of the plants which participate in the sexual reproduction. Okay, so the flowers are the reproductive part of the plants and they bear the reproductive organ. Okay, so you know that the plant and the flowers have different parts. अगर हम parts of flower की बात करें तो आप जानते हैं कि flower में जो है वो सबसे पहले एक stalk होती है जिसको हम पेडिसल कहते हैं. It is called pedicel, the stalk on which the flower is present. उसके बाद आपको green leafy structure दिखाई देता है and that is called सेपल. उसको हम क्या बोलते हैं, सेपल. ओके, एंड सेपल के ऊपर आपको कलरफुल पार्ट दिखाई देते हैं जो आपको बेसिकली आपको जिसको आप फ्लावर कहते हैं, जो आप कलरफुल पार्ट देखते हैं किसी भी फ्लावर में. यहाँ जैसे यहाँ पर ये आप देख रहे हो, दिस इज़ द कलरफुल पार्ट, तो इसको हम लोग बोलते हैं पेटल. ठीक है, इसको हम लोग बोलते हैं पेटल. और
सेपल जो होता है वो बेस में होता है और जनरली वो ग्रीनिश होता है और स्मॉल होता है, एंड पेटल्स जो होते हैं अगर जनरली आप देखेंगे तो ये थोड़े से बड़े होते हैं और कलरफुल होते हैं, अलग अलग कलर में होते हैं। फिर आप देखेंगे कि बीच में इन द सेंटर ऑफ द पेटल्स, पेटल्स के सेंटर में आपको कुछ स्ट्रक्चर्स दिखाई देते हैं। वो स्ट्रक्चर एक्चुअली में रिप्रोडक्टिव ऑर्गन होते हैं फ्लावर के दो, क्योंकि ये सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की हम बात करें तो यहाँ पे एक मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन होगा और दूसरा फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन होगा। तो फ्लावर्स जो होते हैं वो दो टाइप के हो सकते हैं ऑन द बेसिस ऑफ प्रेजेंस ऑफ रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स। अगर किसी फ्लावर में दोनों ही रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है, मेल एंड फीमेल बोथ, तो आप उसको बाईसेक्सुअल फ्लावर कहते हैं। जैसे यहाँ पर जो डायग्राम आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, दैट इज़ द डायग्राम पिक्चर ऑफ बाईसेक्सुअल फ्लावर। मीन्स इस फ्लावर में दोनों ही रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है, मेल भी है और फीमेल भी है, ठीक है। लेकिन कुछ प्लांट्स में फ्लावर्स ऐसे भी होते हैं जिनमें सिर्फ एक ही रिप्रोडक्टिव ऑर्गन होता है, तो उन फ्लावर्स को हम यूनिसेक्सुअल कहते हैं, ठीक है। क्या बोलते हैं? यूनिसेक्सुअल। यूनि का मीन्स वन, मतलब उसमें एक ही आपको रिप्रोडक्टिव ऑर्गन देखने को मिलेगा, या तो मेल होगा या तो फीमेल होगा, ठीक है। अब हम बात करते हैं कि मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन क्या होते हैं, कैसे होते हैं, और फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन कैसे होते हैं। ओके, सो लेट्स सी रिप्रोडक्टिव ऑर्गन ऑफ द प्लांट्स। अब यहाँ पे हम ये जो आपको पिक्चर दिख रही है, दैट इज़ द मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन ऑफ प्लांट, ठीक है। ये प्लांट का मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है जो फ्लावर्स में पाया जाता है, जिसको हम बोलते हैं स्टेमन, इट इज़ कॉल्ड स्टेमन, ठीक है। अब ये स्टेमन का जो होता है वो दो पार्ट होते हैं, स्टेमन हैज़ टू पार्ट्स। इसके जो स्ट्रक्चर होता है वो दो पार्ट में डिवाइडेड होता है। एक इसके पास इस तरीके से एक स्टॉक होती है जिसको हम लोग बोलते हैं फिलामेंट, इट इज़ कॉल्ड फिलामेंट। ओके, ये पार्ट आपका फिलामेंट है, और इसके ऊपर ये जो आपको लोब्स दिखाई दे रहे हैं, लाइक वाइज दीज लोब्स आर कॉल्ड एंथर। सो द स्टैमन इज हैविंग टू पार्ट्स इन देयर इन इट्स स्ट्रक्चर। द फर्स्ट वन इज स्टैमन विच इज़ स्टॉक, एक स्टॉक है, एक फिलामेंट है, इसको हम फिलामेंट ही कहते हैं क्योंकि फिलामेंट लाइक स्ट्रक्चर है। और उसके ऊपर एंड पर, टॉप पर आपको लोब्स लाइक स्ट्रक्चर मिलेंगे, उसको हम क्या बोलते हैं, एंथर। नाउ इस एंथर के अंदर होते हैं सैक लाइक स्ट्रक्चर जिनको हम बोलते हैं पॉलन सैक, और इन पॉलन सैक्स के अंदर कुछ रिप्रोडक्टिव सेल्स होती हैं, एंड दैट रिप्रोडक्टिव सेल्स प्रोड्यूस द पॉलन ग्रेन। ये क्या प्रोड्यूस करती है? पॉलन ग्रेन। और ये पॉलन ग्रेन जो होता है इसके अंदर बनता है मेल गैमेट। क्या बनता है? मेल गैमेट। ओके, सो दिस इज़ द मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन विच इज़ रिस्पॉन्सिबल फॉर द फॉर्मेशन ऑफ मेल गैमेट। ओके, नाउ वी विल टॉक अबाउट द फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन ऑफ द फ्लावर। तो फ्लावर में जो फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन होता है उसको हम लोग बोलते हैं पिस्टिल, दैट इज़ कॉल्ड पिस्टिल। अब ये जो पिस्टिल है ये कार्पेल भी कहलाता है, इट इज़ ऑल्सो कॉल्ड एज कार्पेल, इसको हम लोग कार्पेल भी कहते हैं। नाउ ये कार्पेल जो होता है उसमें तीन पार्ट्स होते हैं, तीन पार्ट्स से ये मिलकर बना होता है। व्हाट आर दीज थ्री पार्ट्स? सबसे ऊपर ये आप देख सकते हैं, दिस इज़ द कार्पेल, ठीक है, ये कार्पेल है। और सबसे ऊपर आप देखेंगे कि इसके ऊपर एक स्वॉलन टिप है, स्टिकी स्वॉलन टिप ऑफ कार्पेल, इसको हम लोग बोलते हैं स्टिग्मा, ठीक है। और स्टिग्मा के नीचे आपको देखने को मिलता है एक पाइप लाइक, ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर, और इस ट्यूब को हम लोग बोलते हैं स्टाइल। ओके, एंड दैट ट्यूब फर्दर ग्रोज टूवर्ड्स डाउनवर्ड्स एंड इट इज़ स्वॉलन। नीचे की तरफ आप आएंगे तो आपको स्वॉलन बेस दिखाई देगा, ठीक है। दैट स्वॉलन बेस इज कॉल्ड एज ओवरी, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, ओवरी। इस ओवरी के अंदर ही जो है वो फीमेल रिप्रोडक्टिव
सेल यानी कि फीमेल रिप्रोडक्ट फीमेल गैमेट जो होता है वो प्रोड्यूस होता है। तो यहाँ पर देखिए इसके अंदर आपको ये छोटे छोटे बहुत से स्मॉल बीट लाइक स्ट्रक्चर दिखाई दे रहे हैं, दे आर कॉल्ड ओव्यूल्स। ठीक है, ये ओव्यूल्स जो होते हैं इन्हीं के अंदर जो होता है वो फीमेल रिप्रोडक्टिव सेल यानी कि फीमेल गैमेट प्रेजेंट होता है। ओके, सो दिस इज अबाउट द मेल एंड फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन ऑफ द प्लांट्स। ओके, द मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन इज कॉल्ड एज स्टेमेन एंड द फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन इज नोन एज कार्पेल। ओके, मैंने आपको बताया कि कुछ फ्लावर्स ऐसे होते हैं जिनमें दोनों ही ऑर्गन पाए जाते हैं, स्टेमेन और कार्पेल दोनों ही पाया जाता है, उसको हम बाईसेक्सुअल बोलते हैं। और कुछ फ्लावर ऐसे होते हैं जिनमें सिर्फ एक ही ऑर्गन होगा, या तो स्टेमेन होगा या फिर कार्पेल होगा, तो उसको हम यूनिसेक्सुअल फ्लावर बोलेंगे। ठीक है, तो क्योंकि आप सेक्सुअल रिप्रोडक्शन पढ़ रहे हैं तो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में आप जानते हैं कि एक होता है मेल गैमेट और दूसरा होता है फीमेल गैमेट, राइट। और ये दोनों गैमेट आपस में फ्यूज होते हैं, बोथ द गैमेट विल फ्यूज टुगेदर बाय द प्रोसेस ऑफ फर्टिलाइजेशन एंड देन अ न्यू सेल विल बी फॉर्म, जिसको हम लोग बोलते हैं जाइगोट, है ना। और फिर ये जाइगोट जो होता है उसमें डिविजन्स होते हैं, सेल डिविजन होती है, और फिर ये एम्ब्रियो में कन्वर्ट हो जाता है, और फिर यही एम्ब्रियो जो है वो आगे जाकर नए इंडिविजुअल में, नए बॉडी में, कंप्लीट बॉडी ऑर्गेनिज्म में क्या हो जाता है, डेवलप हो जाता है, राइट। तो यहाँ पे जो मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है स्टेमेन वो मेल गैमेट बनाएगा, ठीक है, और जो फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है कार्पेल वो फीमेल गैमेट बनाएगा, राइट। अब क्या है कि अब दोनों का फ्यूजन होना चाहिए। अगर आपको सेक्सुअल रिप्रोडक्शन यहाँ पे चाहिए तो यू विल हैव टू फ्यूज मेल एज वेल एज द फीमेल गैमेट। ओके, तो एंथर के अंदर जो पॉलन होता है उसके अंदर मेल गैमेट होता है, और ओवरी के अंदर जो ओव्यूल होता है उसके अंदर फीमेल गैमेट होता है, राइट। तो दोनों को क्या करना है, फ्यूज करना है। लेकिन आप देख रहे हैं कि बोथ द गैमेट्स आर अवे फ्रॉम ईच अदर, दे आर सेपरेट फ्रॉम ईच अदर, सो हाउ दे विल फ्यूज, हाउ विल दे मीट, हाउ विल दे फ्यूज, सो दैट्स, सो हाउ डू प्लांट, हाउ डू इन प्लांट द मेल गैमेट एंड द फीमेल गैमेट रीच एंड मीट टुगेदर, हाउ डू, सो now you will say there is a process, there is a phenomenon by which the male gamete goes to the towards the female gamete and the fusion takes place. तो उस phenomenon को हम लोग बोलते हैं pollination, ठीक है, pollination. तो यहाँ पर बात आती है pollination की. Pollination is a method by which the male gamete goes towards the फीमेल गैमेट। पॉलिनेशन एक ऐसा प्रोसेस है जिसके थ्रू मेल गैमेट जो होता है वो फीमेल गैमेट तक पहुंच पाता है। पॉलिनेशन का मतलब होता है ट्रांसफर ऑफ पॉलन ग्रेन, ट्रांसफर ऑफ पॉलन ग्रेन कहाँ से कहाँ, ऑब्वियसली पॉलन ग्रेन कहाँ बने थे, एंथर, फ्रॉम एंथर, और कहाँ जाएंगे, स्टिग्मा पे, ठीक है, क्योंकि ये जो स्टिग्मा है, यहाँ पे स्टिग्मा है, फिर स्टाइल, और लास्ट में यहाँ पर ओवरी और यहाँ पर ओव्यूल लगे हुए हैं, तो यहाँ पर स्टिग्मा तक आना, किसी एंथर से निकलकर पॉलन ग्रेन का स्टिग्मा तक पहुँचना, दैट इज़ कॉल्ड पॉलिनेशन, ट्रांसफर ऑफ पॉलन ग्रेन फ्रॉम एंथर टू द स्टिग्मा ऑफ लार, ठीक है। अब इसके लिए कैसे, अपने से तो पॉलन ग्रेन खुद से तो पहुंच नहीं पाएंगे, सो देयर आर सो मेनी वेक्टर्स, बहुत सारे वेक्टर्स होते हैं, मीडियम होते हैं जिसके थ्रू मेल गैमेट जो होता है, वो जो पॉलन ग्रेन होता है वो स्टिग्मा तक पहुंचता है। तो इसके बहुत सारे वेक्टर हैं, जैसे एयर हवा में उड़कर जा सकता है, वाटर पानी में बहकर जा सकता है, एनिमल्स, बहुत सारे एनिमल्स होते हैं जो कैरी करते हैं, हेल्प करते हैं टू कैरी द पॉलन ग्रेन फ्रॉम एंथर टू स्टिग्मा, एंड देयर आर सो मेनी इंसेक्ट्स। The maximum pollination is done by the insects. और उसमें भी जो हनी बी होती है, हनी बी जो होती है वो इंसेक्ट की कैटेगरी में आती है, तो हनी बी जो होती है वो मैक्सिमम क्या करती है, ट्रांसफ़र करती है पॉलन ग्रेन को एंड स्टिग्मा तक, क्योंकि ये क्या करते हैं, वो जो हनी बी होते हैं उनको
हनी बनाना होता है और उसके लिए उनको नेक्टर चाहिए होता है. क्या चाहिए होता है? नेक्टर चाहिए होता है. नेक्टर उनको कहाँ से मिलता है? नेक्टर क्या होता है? जूस ऑफ फ्लावर. फ्लावर के अंदर जो स्वीट जूसेज होते हैं उनको हम नेक्टर बोलते हैं. तो उस नेक्टर के लिए ये हनी बीज होती हैं, फ्लावर टू फ्लावर मूव करती रहती हैं. और जब ये मूव करते हैं तो पॉलन ग्रेन जो होते हैं वो एंथर बर्स्ट हो जाता है, पॉलन ग्रेन एक्सपोज हो जाते हैं. तो जब ये हनी बी फ्लावर टू फ्लावर मूव करती है, उन पर बैठती है, तो पॉलन ग्रेन उनकी बॉडी में हेयर्स, जो छोटे छोटे हेयर्स होते हैं उन पर ये क्या हो जाता है? अटैच हो. जैसे आप ये देख सकते हैं कि इस हनी बी के ऊपर चारों तरफ क्या हुआ है? पॉलेंस लगे हुए हैं ना, येलो कलर के पॉलन ग्रेन्स लगे हुए हैं. तो अब ये हनी बी किसी दूसरे फ्लावर पर जब जाएगी तो वहाँ पर ये पॉलन ग्रेन क्या हो जाएंगे? दे विल श्रग आउट फ्रॉम देयर बॉडी एंड दे विल फॉल अपॉन द स्टिग्मा ऑफ दैट फ्लावर. तो इस तरीके से ये क्या करेगी? ये पॉलन को और ट्रांसफ़र करने में हेल्प करेगी. नाउ अब ये जो पॉलिनेशन है ये दो तरीके का होता है. एक इसको बोलते हैं एक सेल्फ पॉलिनेशन और दूसरे को बोलते हैं क्रॉस पॉलिनेशन. सेल्फ पॉलिनेशन का मतलब होता है कि एक ही प्लांट के अंदर पॉलिनेशन हो रहा है. मतलब या तो देखिए सेल्फ पॉलिनेशन में दो चांसेस हैं. अगर कोई बाईसेक्सुअल फ्लावर है तो क्या होगा? उसी फ्लावर के स्टिक एंथर से उसी फ्लावर के स्टिग्मा तक अगर पहुँच जाता है पॉलन तो आप उसको सेल्फ पॉलिनेशन बोलेंगे. और या फिर एक ये भी चांस हो सकता है कि किसी उसी प्लांट बॉडी के एक फ्लावर से पॉलन निकले और उसी प्लांट के दूसरे फ्लावर के स्टिग्मा तक पहुंच जाए तो उसको भी आप क्या बोलेंगे? सेल्फ पॉलिनेशन. लेकिन एक ऐसा भी हो सकता है कि मान लीजिए यहाँ पर कोई हनी भी आके बैठी फिर वो दूसरे किसी प्लांट के फ्लावर पे जाकर बैठी तो क्या होगा कि एक प्लांट के फ्लावर से पॉलन उठाकर दूसरे प्लांट के फ्लावर के स्टिग्मा तक पहुँचाया जाएगा. तो जब प्लांट जो डिफरेंट हो जाएंगे तो आप उसको क्या बोलेंगे? क्रॉस पॉलिनेशन बोलेंगे. व्हेन द प्लांट्स आर डिफरेंट, ठीक है, एक ही प्लांट में हो रहा है तो आप उसको सेल्फ पॉलिनेशन बोलेंगे. अगर प्लांट्स डिफरेंट हो जाते हैं तो आप उसको क्रॉस पॉलिनेशन बोलेंगे. नाउ आफ्टर पॉलिनेशन व्हेन द पॉलन रीचेस ऑन द कंपैटिबल स्टिग्मा देन व्हाट हैपेंस? द पॉलन ग्रेन germinates, means it makes a tube-like structure, okay? जब pollen अपने compatible stigma तक पहुँच जाएगा तो pollen क्या करेगा? It will make a tube-like structure. इस तरीके से ये stigma के ऊपर tube-like structure जो है वो produce करेगा. You can see यहाँ एक ट्यूब बनी हुई है, फिर ये एक बहुत बड़ी सी ट्यूब देखिए germinate होकर कहाँ गई है? ovule के अंदर, इस ovary के अंदर जो ये ovule है उसके अंदर जो female gamete है वहाँ तक जो है वो male गैमेट को जाना है जो कि पॉलन ग्रेन के अंदर है. तो ये जो पॉलन ग्रेन है वो क्या करेगा? वो स्टिग्मा से स्टिग्मा पे एक अंदर की तरफ एक ट्यूब जर्मिनेट करेगा, बनाएगा. इसको हम लोग बोलेंगे पॉलन ट्यूब. दैट विल बी कॉल्ड एज पॉलन ट्यूब. द पॉलन ट्यूब विल ग्रो फर्दर एंड फर्दर, ये आगे की ओर ग्रो करती जाएगी अंटिल इट रीचेस टू द ओव्यूल. जब तक कि ये ओव्यूल के अंदर नहीं चली जाती है तब तक ये जर्मिनेट करती रहेगी, ग्रो करती रहेगी, ठीक है. अब ये देखिए इस तरीके से ये पॉलन ट्यूब जो है वो ओव्यूल तक पहुँच जाएगी और इसके अंदर जो फीमेल गैमेट है, फीमेल जर्म सेल है, वो क्या होगा? वो इस पॉलन ट्यूब के थ्रू, देखिए ये मेल जर्म सेल है, ये क्या है? मेल गैमेट है, इट इज़ मेल गैमेट, ओके. तो ये जो मेल गैमेट है ये इस पॉलन ट्यूब के थ्रू क्या होगा? नीचे की ओर ये इट विल स्टार्ट to move and slowly and steadily it will reaches to the female gamete, female germ cell तक पहुँच जाएगा and the fusion will takes place. तो क्या होगा? Fusion होगा, both the gametes will fuse together, दोनों gamete male and female gamete will fuse together by the process of fertilization and उनके fusion के बाद क्या होगा? जाइगोट बनेगा, यू नो दैट जाइगोट बनेगा एंड जाइगोट विल डेवलप इनटू एम्ब्रियो, ठीक है. तो होगा क्या कि आफ्टर द फॉर्मेशन ऑफ जाइगोट एंड एम्ब्रियो व्हाट विल हैपन? कि ये जो ओव्यूल है इट विल कन्वर्ट इनटू सीड, ये जो ओव्यूल है इट विल कन्वर्ट इनटू सीड और इसके चारों ओर जो ये ओवरी है इट विल कन्वर्ट इनटू फ्रूट, ओके. सो आफ्टर फर्टिलाइजेशन क्या होगा कि जो ओव्यूल है उसके अंदर एम्ब्रियो बनकर तैयार हो जाएगा और जो ओव्यूल होगा वो सीड में कन्वर्ट हो जाएगा, उसके ऊपर एक सीड कोट बन जाएगी और उसके अंदर जो है वो कॉटिलीडेंस आ जाएंगे जो कि
एम्ब्रियो को फूड प्रोवाइड करेंगे, नरिशमेंट प्रोवाइड करेंगे, और जो बाहर जो ओवरी था दैट ओवरी विल कन्वर्ट इनटू फ्रूट। इस तरीके से क्या होगा कि मेल एंड फीमेल गैमेट के फ्यूज़न से जो है वो एम्ब्रियो जाइगोट एंड जाइगोट से एम्ब्रियो, और एम्ब्रियो के चारों ओर क्या बन जाएगा, सीड फॉर्मेशन। अब इस सीड के अंदर ही एम्ब्रियो आपका प्रेजेंट है, ठीक है। तो अब क्या होगा कि जब फ्रूट राइपन हो जाएंगे, पक जाएंगे, तो इसमें से सीड बाहर निकलेंगे एंड इट विल डिस्पर्स। ये सीड क्या होंगे, डिस्पर्स होंगे, दे विल डिस्पर्स। सीड डिस्पर्सल आपने सुना होगा, अलग अलग तरीकों से सीड जो होते हैं वो क्या होते हैं, डिस्पर्स हो जाएंगे इधर उधर। और जब सीड को फेवरेबल एंड प्रॉपर कंडीशन मिलेगी, उनको प्रॉपर टेम्परेचर, वाटर, सॉयल, मिनरल्स मिलेंगे, तो दे विल स्टार्ट टू जर्मिनेट। तो सीड जो होगा वो क्या होगा, कोई भी सीड जो होगा जिसको अगर उसको प्रॉपर कंडीशन मिल जाती है तो इट विल स्टार्ट टू जर्मिनेट। जर्मिनेट करने से क्या होगा कि इट विल डेवलप रूट, है ना, इट विल डेवलप रूट एंड इट विल डेवलप शूट, ओके, एंड दिस सीड विल डेवलप इनटू अ कंप्लीट प्लांट, राइट। सो दिस इज़ द सेक्सुअल रिप्रोडक्शन इन प्लांट दैट टेक्स प्लेस बाय द फ्यूजन ऑफ मेल एंड फीमेल गैमेट। Now here in this picture you can see, यहाँ पे ये एक टोमेटो का फ्रूट है, इसमें आप देख सकते हैं कि ये जो ओवरी थी वो क्या हो गई है, कम्प्लीट फ्रूट में कन्वर्ट हो गई है, और इस ओवरी के अंदर जो ओव्यूल्स थे, इस तरीके से जो ओव्यूल्स लगे हुए थे, दैट ओव्यूल्स हैव कन्वर्टेड इनटू सीड्स, ओके। सो दैट्स ऑल फॉर दिस वीडियो। इन द नेक्स्ट वीडियो विल टॉक अबाउट some more topics. Till then, thank you. Have a nice day.